एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। कार्यकर्ताओं का अजमेर जिला कलेक्टर के बाहर उग्र प्रदर्शन कार्यकर्ताओं को पुलिस ने लिया हिरासत में। काफी देर तक जिला कलेक्टर के बाहर हुड़दंग और नारेबाजी रहे युवाओं को समझाने का पुलिस ने काफी प्रयास किया, बावजूद उसके भीड़ उग्र होती रही, जिसकी वजह से पुलिस को एक्शन लेना पड़ा। वहीं पुलिस और प्रदर्शनकारियों के बीच नोकझोंक और धक्का मुक्की भी हुई, जिसके बाद पुलिस ने हल्का बल प्रयोग कर कई प्रदर्शनकारियों को हिरासत में ले लिया। प्रदर्शनकारी युवाओं को काफी समझाने की कोशिश की, लेकिन वह समझने को तैयार नहीं। इसके बाद पुलिस को एक्शन लेना पड़ा और पुलिस के साथ अभद्रता और धक्का मुक्की करने वाले कुछ युवाओं को पुलिस ने जीप में बिठाकर थाने ले गई। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी की मेड़ता से विधायक इंदिरा देवी बावरी व जिला अध्यक्ष धर्मेंद्र सिंह रावत के नेतृत्व में पार्टी कार्यकर्ताओं ने एडीएम सिटी भावनगर को ज्ञापन सौंपा। देखिए, जिस प्रकार से सरकार ने एक गलत फैसला लिया और युवाओं में आक्रोश हो गया। पहले युवा आक्रोशित थे। 3 साल से सेना की भर्ती अटकी हुई थी, पहले दौड़ हो रखी थी, इसके अलावा एग्ज़ाम भी हो रखे थे और सरकार ने एक ही झटके से सारे एग्ज़ाम रद्द कर दिए और भर्ती पर रोक लगाकर और 4 साल का उन्होंने जो अग्निपथ का जो सिलसिला शुरू किया वो एक सरासर गलत है। क्या सारी प्रशासनिक सेवाओं में ऐसा होता है जो केवल एक सेना के साथ में ही ऐसा गलत व्यवहार किया जा रहा है? 4 साल में एक बच्चा अपने परिवार को और अपने जीवन को कैसे सेटल करेगा? इस बारे में सरकार ने 1 मिनट भी नहीं सोचा और धनाधन ऐसे टीओडी लाकर ऐसा गलत फैसला लाकर युवाओं के सिर के ऊपर एक कलंक लगा दिया है, जिससे युवा आक्रोशित है। अगर समय रहते इसके ऊपर सरकार ने इस फैसले को वापस नहीं लिया तो देश का युवा सड़कों पर उतरेगा। आज हनुमान बेनीवाल जी की पहल पर हमने यहाँ जिला कलेक्टर पर ज्ञापन देकर सरकार को चेताया है। समय पर नहीं चेती तो ये आंदोलन पूरे भारत में बहुत बड़े स्तर पर किया जाएगा। धर्मेंद्र सिंह रावत, आरएलपी जिलाध्यक्ष अजमेर। हनुमान जी बेनीवाल साहब, पूरे मुख्यालय पे आरएलपी की टीम ज्ञापन दे रही है, क्योंकि सेना भर्ती को लेके और विवाह बहुत आक्रोश में है, क्योंकि 4 बार ज्ञापन भी दे दिया, अभी तक सरकार कोई सुनवाई नहीं कर रही। तो मैं आपसे ये निवेदन कर रही हूँ कि जो अजमेर नगर निगम की टीम ने 2 बिल्डिंगों की पर सीज की कार्यवाही को दिया अंजाम। राजनेताओं और आम नागरिकों द्वारा नगर निगम के अधिकारियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगने के बाद अजमेर नगर निगम के अधिकारी एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं। नगर निगम अवैध निर्माण शाखा के प्रभारी पुरुषोत्तम पवार द्वारा अवैध अतिक्रमण पर कार्रवाई करते हुए 2 बिल्डिंगों पर सीज की कार्रवाई को अंजाम दिया गया। पहली कार्रवाई आगरा के पास में सीता देवी पत्नी कमलेश प्रजापति के यहाँ अंजाम दी गई, जहां G+2 का निर्माण करवाया जा रहा है। पूर्व में इस जगह ईंट गिरने से हादसा भी हो चुका है। नगर निगम द्वारा इसको निर्माण बंद करने के नोटिस जारी किए गए, लेकिन इन्होंने निर्माण जारी रखा और ना ही निगम से स्वीकृति ली गई। जिस तरह की कार्रवाई की गई है और कहाँ पे की? नगर निगम द्वारा आज 2 कार्रवाई की गई। पहली कार्रवाई है वो आगरा गेट के पास में सीता देवी वाइफ ऑफ कमलेश प्रजापति की प्रॉपर्टी थी, जो G+2 का उसके द्वारा निर्माण किया गया। एक बार पूर्व में निर्माण के दौरान कुछ वहाँ ईंटें वगैरह और दीवार गिरने से हादसा भी हुआ था, जिसको उपरांत उसको नोटिस भी जारी की गई निर्माण बंद करने के लिए। बार बार उसको करने के बावजूद न तो उसने निर्माण बंद करा, न भी नियमानुसार उसने स्वीकृति ली। इस पर आज निगम द्वारा उस पर सीज की कार्रवाई की गई। दूसरी कार्रवाई नला बाजार के अंदर पारसमल धर्मदास उनके द्वारा एक G+1 का कॉमर्शियल निर्माण दुकान का किया गया था। इस पर भी निगम द्वारा इनको नोटिस जारी की गई, सुनवाई भी की गई, लेकिन इनका जवाब संतोषप्रद नहीं होने से और उनके पास निर्माण की परमिशन नहीं होने से इस पर भी आज सीज की कार्रवाई की गई। निगम द्वारा इस प्रकार आज 2 सीज की कार्रवाई की गई है। इसी प्रकार आगे भी अगले वीक में भी कार्रवाई है वो जारी रखेंगे। सर, आप पर पुरुषोत्तम पवार, सचिव नगर निगम अजमेर। व्यापारिक महासंघ के तत्वाधान में पंचशील नगर माकड़वाली रोड स्थित अजमेर विद्युत वितरण निगम के एमडी श्री एनएस निर्वाण को ज्ञापन देकर विद्युत बिल अधिक आने की जांच करवाने की मांग की। अजमेर व्यापारिक महासंघ के तत्वाधान में गुरुवार को दोपहर 1 बजे पंचशील नगर माकड़वाली रोड स्थित अजमेर विद्युत वितरण निगम के एमडी श्री एनएस निर्वाण को ज्ञापन देकर होटल मालिकों ने विद्युत बिल अधिक आने की जांच करवाने की मांग की तथा साथ ही एमडी द्वारा बहुत अधिक विद्युत चोरी पकड़े जाने पर उनका अभिनंदन किया। महासंघ के साथ जुड़े हुए 116 संगठन हैं, उनमें होटल व्यवसाय के जो व्यापारी हैं उनकी एसोसिएशन भी हमारे साथ जुड़ी हुई है। पिछले जो बिल आए हैं होटल वालों के, बहुत ज़्यादा एबनॉर्मल बिल आए हैं। इसको लेकर के इनमें बड़ा रोष था
तो हमने कल यहाँ मीटिंग करी थी, दिलीप जी पूरीचंदानी जी की डीलक्स होटल है, उसमें मीटिंग करी। उसमें सबने निर्णय लिया कि टाटा पावर हाउस की तो गलती है, उसकी वजह से ये बिल ज़्यादा आए। इसीलिए हमने निर्णय लिया कि अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड के जो एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर है एनएस निर्वाण साहब, उनसे मिलकर ज्ञापन दिया जाए और अपनी बात की मांग की जाए कि पिछले एवरेज बिल देख लिए जाए और जो कि बहुत अधिक बिल आए हैं उनकी जांच कराकर और सबको राहत प्रदान की जाए। आज हम लोग श्री अजमेर व्यापारिक महासंघ के तत्वाधान में एनएस निर्वाण साहब से मिले, उनके कार्यालय में होटल व्यवसायियों को लेकर गए और हमने जांच कराई, मांग कराई कि जो टाटा के द्वारा मॉडम मीटर में लगाए गए हैं, मॉडम जो है बहुत ही हल्की कंपनी के हैं जो गलत रीडिंग दे रहे हैं, उनके द्वारा ये मीटर में प्रॉब्लम आ रही है। तो हमने मांग करी कि जिस कंपनी से ये मंगाए गए हैं उनको हटा करके बेहतरीन कंपनी जो अन्य बड़े बड़े शहरों में अच्छी कंपनी के जो मॉडम हो वो मंगा करके और लगाया जाए, क्योंकि यह जो किसी एक व्यापारी की शिकायत नहीं है, किसी एक होटल वाले की शिकायत नहीं है, ये सब होटलों की शिकायत है। उन्होंने निर्वाण साहब ने हमें बोला कुछ जो क्षमता है उसके अनुसार उन्होंने सब जगह मॉडम लगाए गए, तो मॉडम हटवा के दूसरे लगवाए जाएंगे। यह बात हमारी उन्होंने सीईओ जो है, अभी कुछ दिन पहले अजमेर होटल वालों के पास जो बिल आया है वो बिल बहुत ही बढ़कर आया है। हम आज ABVNL के MD साहब श्री निर्वाण साहब से मिले और उनको श्री अजमेर व्यापारिक महासंघ के साथ मिलकर हमने ज्ञापन दिया। उन्होंने हमें आश्वासन दिया है कि कल टाटा वालों को बुला के और जो भी उचित कार्रवाई होगी वो की जाएगी। हमारा ये कहना है कि जो हमारे मीटर के अंदर जो डोनम लगाया हुआ है उस डोनम में कहीं तकनीकी खराबी है या कोई दिक्कत है, इसकी वजह से ये बिल ज़्यादा है। आज तक हमारी होटलों पे कभी भी ऐसा बिल नहीं आया है, किसी का 1,14,000 बिल, किसी का 74,000, किसी का 80,000, किसी का 2 लाख रुपये बिल। तो ये बिल आज तक कभी भी किसी भी होटल पे नहीं आया है। तो इस पर आज श्री अजमेर व्यापारिक महासंघ के सभी पदाधिकारी हम यहाँ विद्युत विभाग आए, यहाँ के जो MD है निर्वाण साहब, उनसे मुलाकात करी। श्री अजमेर व्यापारिक महासंघ के साथ अजमेर के तकरीबन 116 व्यापारिक एसोसिएशन जुड़ी हुई है और उसमें होटल व्यवसायी भी जो है हमारे साथ है। होटल व्यवसायों की कल एक मीटिंग रखी गई जिसमें हमें आमंत्रित किया गया और हमें अवगत कराया गया कि करीबन 12 साल से होटल चलाने वाले, 5 साल 12 साल से जो होटलें चला रहे हैं उनका बिल इस बार इतनी ज़्यादा गुना में आया है, जिनका एवरेज कभी 23,000, 32,000, 40,000 से ज़्यादा आज तक किसी का बिल नहीं आया। और इस बार नीलम होटल है जैसे कि उनमें 1,14,000 का बिल आया। बाकी सब होटल वाले हैं, कईयों ने ठेके पे लगे, गरीब आदमियों ने ठेके पे लेकर होटलें चला रहे, 80,000, 72,000 के बिल आए। तो हम श्री अजमेर व्यापारी महासंघ के पदाधिकारी, हमारे महासचिव रमेश लालवानी जी और मेरे नेतृत्व में हम यहाँ आए, MD साहब से मुलाकात की और उन्हें ये बताया। होटल वालों का कहना है कि इन्होंने एक मॉडम लगाया है सभी होटलों को, उसके बाद से एवरेज बिल बहुत ज़्यादा आ रहा है। हमने निष्पक्ष जांच कराने की मांग की है और होटलों व्यवसाय की सारी समस्याओं से उनको अवगत करा दिया। MD साहब ने हमें आश्वस्त किया है, कल उन्होंने टाटा पावर के JN को बुलाया है, प्लस महासंघ के पदाधिकारियों को बुलाया है और जो भी समस्या होगी उसका निराकरण तुरंत प्रभाव से करा दिया जाएगा, अन्यथा श्री अजमेर व्यापारी महासंघ उग्र आंदोलन करेगा। सम्मान भी किया गया। हाँ, श्री अजमेर व्यापारी महासंघ ने MD साहब का, निर्वाण साहब का सम्मान भी किया, क्योंकि उन्होंने नागौर में रहते हुए जो बिल चोरियां पकड़ी, उन्होंने ज़मीन में गड़े हुए कई ट्रांसफ़र ऐसे निकाले। तो इस एवज में हमने श्री अजमेर व्यापार महासंघ के पदाधिकारियों ने उनका सम्मान किया, उन्हें माला पहनाई, साफा पहनाया, छोल ओढ़ा के स्मृति चिन्ह बैठ कर उनका सम्मान किया। क्या आश्वासन दिया? आश्वासन उन्होंने ये दिया है कि बोले हमारे सामने उन्होंने टाटा के JN साहब को बुलाया और उन्हें बोला है कि आपके जो मॉडम यहाँ से खरीदे उनकी जांच कराई जाए, क्योंकि उन मॉडम में भी गड़बड़ी हो सकती है। और श्री अजमेर व्यापारिक महासंघ के पदाधिकारियों को बुलाया है। महेंद्र बंसल, कार्यवाहक अध्यक्ष, श्री अजमेर व्यापारिक महासंघ। आदर्श नगर थाना पुलिस ने 11 जून को अजमेर के बड़लिया चौराहे पर आमजन की जान को जोखिम में डालकर स्टंट करने वाली 60 डीजे पिकअप वाहन को जब्त करते हुए वाहन चालकों को हिरासत में लिया। आदर्श नगर थाना पुलिस ने 11 जून को बड़लिया चौराहे पर आमजन की जान को जोखिम में डालकर स्टंट करने वाले 60 डीजे पिकअप वाहन को जब्त करते हुए वाहन चालकों को हिरासत में लिया। जानकारी देते हुए आदर्श नगर थाने में भूरी सिंह ने बताया कि 15 जून को प्रभुनाथ पुत्र
गुलाबनाथ निवासी बड़लिया ने लिखित शिकायत देते हुए बताया कि उसके बेटे का पंकज का विवाह 11 जून को था। बारात लेकर वह अजयसर गांव जा रहे थे। इसी दौरान बड़लिया गांव के चौराहे पर आमजन की जान को जोखिम में डालकर पिकअप वाहन चालकों द्वारा स्टंट दिखाए गए, जिसके वीडियो सोशल साइट पर भी वायरल हुए। पुलिस ने पीड़ित की शिकायत के आधार पर मुकदमा दर्ज किया और सीसीटीवी कैमरे में के आधार पर डीजे पिकअप वाहनों को स्टंट करने वाले वाहनों को जब्त करते हुए वाहन चालकों को हिरासत में लिया। जी सर, क्या मामला है और किनको जब्त किया गया है? दिनांक 15/6/2022 को परिवादी श्री प्रभुनाथ सन ऑफ गुलाबनाथ, जाति जोगी, उम्र 42 साल, निवासी बड़लिया अजमेर ने हाजिर थाना होकर एक रिपोर्ट दर्ज कराई कि दिनांक 11/6/2022 को मेरे लड़के पंकज की शादी थी, जिसमें मेरे लड़के पंकज ने अपने दोस्त डीजे वालों को निमंत्रण दिया था, जिसमें उसके दोस्त डीजे वाले आए थे। दिनांक 11/6/2022 को 9-9:30 बजे के आसपास मैं मेरे लड़के पंकज की बारात लेकर गांव अजयसर जा रहे थे, तो 6-7 डीजे चालक हमारी बारात के आगे आगे चलने लगे। जैसे ही वो बड़लिया चौराहे के आसपास आए तो खतरनाक स्टंट एवं करतब दिखाने लग गए, जिनको मैंने मौके पर काफ़ी समझाइश की मगर वो नहीं माने। इस तरह लोगों की जान जोखिम में डालने लगे, तो मैं मेरी बारात लेकर अजयसर चला गया। वो डीजे चालक स्टंट दिखाते हुए बड़लिया चौराहे पर रह गए थे, जिसका वीडियो भी वायरल हो रहा था। और आदि रिपोर्ट पर प्रकरण संख्या 286/22 धारा 279 336 IPC में दर्ज कर अनुसंधान किया गया है। मौके से CCTV कैमरों की फुटेज ली गई है। फुटेजों के आधार पर सभी जो डीजे चालक थे जिन्होंने खतरनाक स्टंट दिखाया, बड़लिया चौराहे पे लोगों की जान जोखिम में डाली, उनको ट्रेस किया गया। आज उन सभी को जब्त किया गया है। जो 7 डीजे थे, नंबर 1 RB सरकार डीजे गुदली, दादा 1 पोते अनेक किंगफिशर डीजे बड़लिया, और तेजस डीजे हेलीकॉप्टर, KGF किंग शूटर बाबजी, टूबोर डीजे बड़लिया, सोनू गुदली और गब्बर राजा गुदली, ये 7 डीजे को आज जब्त किया गया है और अनुसंधान जारी है। किस तरीके की कार्रवाई की गई है इन पे? इन पर धारा 279 336 IPC खतरनाक स्टंट दिखाना, लोगों की जान जोखिम में डालना और डालने का प्रकरण दर्ज किया गया। पहले भी वीडियो वायरल हुई थी, पूर्व में भी इनके खिलाफ एक मुकदमा दर्ज हुआ था जो RNC में कार्रवाई की गई थी, अब दोबारा बंद किया गया। मेरा नाम भूरी सिंह SI, थाना आदर्श नगर अजमेर। रामगंज थाना इलाके में रामगंज बाजार स्थित इलेक्ट्रिक की दुकान मालिक के गोदाम से दुकान पर काम करने वाले एक युवक ने 5 लाख रुपए के इलेक्ट्रिक आइटम चोरी करके फरार हो गया। में 5 लाख रुपए की कीमत का सामान चोरी करके नौकर फरार। अजमेर रामगंज थाना इलाके में रामगंज बाजार स्थित इलेक्ट्रिक की दुकान से मालिक के गोदाम से दुकान पर काम करने वाला एक युवक 5 लाख रुपए की कीमत के इलेक्ट्रिक आइटम चोरी करके फरार हो गया। रामगंज बाजार में गुप्ता इंटरप्राइजेज के नाम से दुकान है इलेक्ट्रॉनिक सामान की, जिसके मालिक हैं अंकुर गुप्ता। इन्होंने मुकदमा दर्ज कराया था 14 तारीख को कि मेरी दुकान में गौरव शर्मा नाम का लड़का है जो काफ़ी समय से नौकरी करता है, जो रात्रि में दुकान बंद करने के पश्चात गोदाम में जाता है और मेरे गोदाम से रोज़ाना कोई थैला भर के, कोई छोटे मोटे बिजली के कार्टून, मिक्सी है, प्रेस है, अच्छी अच्छी लाइटें हैं, ये डेली चोरी करता है। मैंने मेरा स्टॉक चेक किया है और आसपास के रहने वालों को बताया कि साहब रोज़ाना रात को आता है और गोदाम से माल लेके जाता है। इस प्रकार इसने मुकदमा दर्ज कराया है। इसने अपने स्टेटमेंट में 4.5 लाख का माल बताया है चोरी करना। मुकदमा दर्ज हो गया है, तफ्तीश कर रहा हूँ, प्रयास कर रहा हूँ आजकल मुलजिम गिरफ्तार करने के। कितने टाइम से काम करता था माल? ये करीब पिछले 10 साल से काम कर रहा है इसमें। मनीराम एसआई, रामगंज थाना। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी YouTube न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत, मिलते हैं कल नए बुलेटिन के साथ।